ये भाई इतना मस्त हो गया है। न्यू न्यू ब्लॉग में आप लोगों का स्वागत है। कहो आप लोग कैसे हैं? उम्मीद है स्वस्थ मस्त। और आज हम हेल्दी और कुछ अच्छा चीज़ बनाने चल रहे हैं, क्योंकि आ गई है हमारे यहाँ सब्जी में आप लोग नहीं खाते हैं करेला, तो करेला आज के बाद आप खाने लगेंगे। यकीन मानिए, ऐसे न्यू ट्रिक से बनाएंगे कि आप करेला का फैन हो जाएंगे। आप छोटे से लेकर बड़े तक सभी करेला खाने लगेंगे। तो यहाँ मैं करेला ले ली हूँ आधा केजी, और सुंदर सुंदर से लंबे लंबे करेला है अच्छे से। तो मैं इसको अच्छे से वॉश करूँगी, धुल लूँगी। फिर मैं प्याज साथ में ले लूँगी, उसको भी काट लूँगी। और प्याज काटने के बाद सब मैं सब्जी जो करेला और प्याज धुल लूँगी। धुलने के बाद अच्छे से मैं उसको काटूँगी, और मैं बारीक बारीक काटूँगी अच्छे से। और फिर उसके बाद जितना मैं बारीक काटूँगी उतना आपका टेस्ट बढ़िया रहेगा और अच्छा रहेगा। करेला का कड़वा बिल्कुल भी नहीं आएगा, आप इसकी चिंता ना करिए। ये गारंटी मैं देती हूँ, कड़वा बिल्कुल भी नहीं आएगा। तो मैं ऐसे धीरे धीरे करके सारे करेले हमारे कट गए हैं। और फैमिली प्लीज़ हमारे जो चैनल में आए हैं सब्सक्राइब कर लीजिए, वीडियो को लाइक एंड शेयर कर दीजिए। आप लोगों का सपोर्ट, एक लाइक मेरे लिए कितना महत्वपूर्ण होता है। एक हमारे सब्सक्राइबर यानी हमारे परिवार बहुत हमारे लिए महत्वपूर्ण है। और कृपया करके आप लोग हमारा सपोर्ट करिए, मैं यही आप लोगों से आशा रखती हूँ। तो दिन का शुरुआत हमारा हो गया है। ये है सुबह का वक्त। बच्चे हमारे करेला खाते हैं बड़े प्रेम से। ऐसा नहीं है कि करेला नहीं खाते हैं, मैं उनको जो भी बनाकर खिलाती हूँ वो खा लेते हैं। थोड़ा बहुत खाएंगे, लेकिन मैं इस तरीके से बनाती हूँ कि वो लोग ज़्यादा खाते हैं, थोड़ा तो छोड़िए। तो फिर ये मैंने देखिए प्याज काट लिया है, बारीक बारीक प्याज काट लिए हैं, और सब मैं काट कर रख दूँगी। और फिर उसके बाद इसमें डालूँगी नमक। ये है ना न्यू ट्रिक। और चैनल को सब्सक्राइब करते जाइए। फिर मैं लाऊँगी हल्दी इसमें थोड़ा सा, और फिर इसके बाद सब मिलाकर उसको ढक के रख दूँगी। फिर तेल हमारा हो गया है ख़त्म, तो सोचे कि बॉटल में अपने तेल रख लें। तो यहाँ मैं तेल रख रही हूँ। फिर कढ़ाई चढ़ा दी हूँ। बच्चे ने डिमांड की मम्मा हमको खाना है चावल भुना हुआ, यानी चावल फ्राई। तो मैं यहाँ चावल फ्राई कर रही हूँ। प्याज डाल दी हूँ, थोड़ा सा मिर्चा डालूँगी, जितना वो लोग खाते हैं उस अनुसार मैं डालती हूँ और खिलाती हूँ मिर्चा। फिर उसके बाद मैं डाल दूँगी टमाटर। एक चटपटा सा आपका राइस फ्राई तैयार हो जाएगा। इस तरीके से मैंने थोड़ा सा मसाला डाल दिया, क्योंकि हमारे बेटे को मसाला वाला फ्राई बहुत अच्छा लगता है। तो ये मेरा देखिए यहाँ मैं भून दी हूँ, और फिर चावल को डाल दूँगी उलट पलट के, मतलब अच्छे से भून लूँगी बढ़िया से। और कढ़ाई में बढ़िया से भूनने के बाद उन लोगों को बुलाऊँगी देने के लिए। यहाँ हमारा हो गया है फ्राई तैयार। तो देखिए दोस्तों, काम कुछ नहीं होता है, काम करने की बातें हैं। आप फटाफट करिए, काम खत्म हो जाएगा, आपको पता भी नहीं चलेगा। यहाँ मैं नमकीन ले ली हूँ, थोड़ा सा ऐसे कर दी हूँ। तो बाबू हमारा आया लेकर जा रहा है खाने के लिए, और उधर से परी चिल्लाएंगी मम्मा मुझे भी चाहिए। तो वापस आ रहा है कि ले जाएं कि नहीं ले जाएं। यहाँ मैं कढ़ाई चढ़ा दी हूँ, और कढ़ाई चढ़ाने के बाद डाल दी हूँ सरसों का तेल। सरसों का तेल किसी भी भोजन, किसी भी व्यंजन, कोई भी व्यंजन बनाइए, आपका सरसों का तेल जो होता है बहुत अच्छा होता है। तो आपके चाँद लग जाता है सब्जी में। यहाँ मैं अच्छी तरीके से इसको, जो हमारा देखिए पानी इतना सारा छोड़ दिया है, देख रहे हैं। और इसको खूब अच्छे से निचोड़ निचोड़ कर मैं रख दूँगी थाली में। देख रहे हैं, यहाँ हमारा इस तरीके से निचोड़ दिए हैं। अब पानी निकल गया ना, आपका कड़वा बिल्कुल भी नहीं आएगा सब्जी कि कड़वा आएगा। तो देखिए इतना पानी मैं निकाल कर फेंक दूँगी। पी सकते हैं जिसको पीना है, लेकिन मेरा मन नहीं किया तो नहीं पिए। तो कढ़ाई मैंने चढ़ा दिया है, प्याज डाल दिए हैं, और प्याज अच्छे से इसको फ्राई करेंगे गोल्डन ब्राउन तक करके। उसके बाद फिर उसमें मैं डाल दूँगी। यहाँ देखिए हमारा हो गया है, कुछ हमारा फेस भी देख लीजिए। यहाँ मेरा हो गया है गोल्डन ब्राउन, और मैंने करेला को बारी बारी से करके डाल दिया है। यहाँ हमारा करेला अच्छे तेज यानी हाई फ्लेम होना चाहिए। आप भूनते वक्त, जो भूनते हैं करेला, हाई फ्लेम पर ही भूनिए, लो फ्लेम पर बिल्कुल भी मत भूनिए। थोड़ा सा अगर भुना जाता है तो कुरकुरी हो जाती है, और नहीं तो वैसे नमक डालकर रख देंगे तो आपका करेला नहीं अच्छा आएगा। तो फिर मेरा पक गया। पकने के बाद मैंने नींबू डाल दिया है। अब नींबू डालने के बाद तो कड़वा बिल्कुल भी नहीं आएगा। आज सब्जी बहुत प्रेम से खाएंगे। हमारे यहाँ तो सब खाते हैं। मेरे यहाँ 1 केजी 2 केजी करेला आता है, तो मैं एक टाइम में बनाती हूँ, क्योंकि खाते हैं करेला सभी। तो दोस्तों देखिए हमारा करेला बन के रेडी हो गया है। आइए हमारे यहाँ, अब खाइए पिइए।
फिर मैंने फ्रिज से निकाला दूध हमारा यहाँ साढ़े निकालेंगे, साथ ही लागे उसको भी रख देंगे एक तरफ, वो पकता रहेगा। फिर मैं रोटी बनाऊंगी। इस तरीके से हमारा काम होता चला जाएगा और मैं आप लोगों के साथ वीडियो शेयर करती। देखिए मैंने घी लगा दिया है रोटी में इस तरीके से, और घी में रोटी में घी लगाकर खाइए तो टेस्ट ही अलग होता है। तो फिर मैंने करेला का सब्जी ले लिया है, ये मैं दे रही हूँ अपने बेटे के लिए। देखिए इतना सारा करेला दी हूँ और 2 रोटी दी हूँ, क्योंकि करेला खाते हैं वो लोग, कड़वा बिल्कुल भी नहीं आता है। फिर आज मेरी तबीयत ख़राब है, आज है बृहस्पति का दिन। तो मेरे हस्बैंड आते हैं शाम को जब ना, तो नाश्ता खाना नहीं खाते हैं, तो यही नाश्ता वगैरह करते हैं। तो मैं उनके लिए भूज रही हूँ दाना। यहाँ मैं मिर्चा डाल दी हूँ और जीरा डाल दी हूँ। फिर मूंगफली डाल दी हूँ। हमारे यहाँ मूंगफली कहते हैं, नहीं हमारे यहाँ सेमदाना कहते हैं, मूंगफली आपके यहाँ क्या कहते हैं आप ज़रूर बताइएगा कमेंट में। तो मैंने इसको सारा भून दिए हैं अच्छी तरीके से। भूनने के बाद इसमें डाल देंगे लाल मिर्च डाल देंगे, स्वाद अनुसार अपने डाल दीजिए। थोड़ा सा हल्दी डाल देंगे क्योंकि कलर आ जाएगा, नमक डाल देंगे। फिर मैंने इसको सब डाल दिए हैं। डालने के बाद जो लाई आपके यहाँ रखी है, आप लाई उसको डालिए और अच्छे से उलट पलट कर चला दीजिए। तो हमने ना उसको उलट पलट दिए हैं दोस्तों और चला दिए हैं। और हमारे बच्चों का हो गया है समय, आ रहे हैं, अब मैं जा रही हूँ। और प्लीज़ हमारे वीडियो को लाइक करिए और चैनल को सब्सक्राइब करिए। हमारा देखिए दाना तैयार हो गया। फिर वीडियो को करते हैं